এই শীত দিনে आपण माने मार्क करिथिबे काश सहज कमु नाही। आपण जेते भी एंटीबायोटिक खांतु जेते भी कफ सिरप खांतु डाक्टर कहि दउछंदी काश सहज कमुनी कमिबो नाही वेट करंतु। कारण कौन काश न कमिबार आउ किछि कारण अछि कि मारात्मक कारण से पाई आपण माने कौन प्रिकॉशन नेबे सतर्कता अवलंबन करिवे। जदि आपनकर प्रॉब्लम अछि ताले ए वीडियोटी आपण पई निहाती देखिबा दरकार। प्रथम शेष जाके देखंतु स्किप करिवेनी। आसंतु हेलो एंड वेलकम एवरीबॉडी। मु डॉक्टर चंदन पात्र आज आउ थरे आपण मानको स्वागत करूची हमर हेल्थ चैनल खुशी डायबिटीज केयर। काश न कमिबार बहुत गुडाय कारण अछि। ए शीत दिने गोटे सिंपलेस्ट कारण होची एयर पॉल्यूशन। आपण माने बहुत टाइम रे कि न्यूज रु सुनी थिबे कि देखी थिबे AQI एयर क्वालिटी इंडेक्स। विशेष करी एयर पॉल्यूशन AQI ए टर्मिनोलॉजी टा आपण माने जनरली दिल्ली बेस्ट सुनी थे माने जनरली सबले न्यूज रो दउथाय जे दिल्ली रो AQI आज होची एया। उड़ीसा रे विशेष करी ए जिनस केबे केही जानी नथिबे जे उड़ीसा रे मध्य AQI बढ़िलानी। विशेष करी मु भुवनेश्वर कथा कहूची दिन 10टा हेलानी देखिबे चारियाडे अंधारिया अंधारिया देखा जाउची स्मोक भर्ती हे होची। स्मोक कोन जेते बेले ए शीत दिने जले बाष्प घुरी बुलु थांदी सेथि कि एयर पार्टिकल क्या कुछ पॉल्यूटेंट मिसिकी से माने गोटे स्टिकी सब्सटेंस क्रिएट करंती। आपण मानको बुझिया पाई मु कहूची आसे कोठू इंडस्ट्रियल एरिया रु जोरे पवन ले धूली कि कंस्ट्रक्शन एरिया जोठी होची कि आपनकर को जागा रे कि आपनकर धुआं बाहरुची चिमनी रु कि एई सब जिंस जेतले आपण जली बाष्प सहित मिसे से माने आपनकर स्मोक फॉर्मेशन करंती AQI बढ़ी जाए। ए जो एयर पॉल्यूशन हैला ए एयर आपण इनहेल कले भीतर को नेले लंग से मध्य सेटा देखि स्टिकी फॉर्मेशन करिवो तो आपनकर लंग्स रा वेंटिलेशन एफिशिएंसी कमी जीवो। ऑक्सीजन प्रॉपर ब्लड को जाई परिबो नाही। यार लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशन आपन आजमा हे पारे COPD हे पारे। ए जो पॉल्यूटेड एयर लंग्स थ्रो रे किछि मात्रा वेंटिलेटेड हे कि आपनकर ब्लड को गला से देहर सब जगह को जीवो। से हार्ट रो वेसल कोरोनरी वेसल को मध्य कोरोनरी आर्टरी मध्य जीवो जाई सी जगह रे यार इन्फ्लेमेशन करैबो। जदि आपण माने मार्क करके कोनोसी जगह रे कि आपण मानकर किछि चिन्हा लोकंकर लॉन्ग स्टैंडिंग कफ होची माने बहुत दिन हला काश होची हठात डाक्टर सजेस्ट करे आपण जाई टिके हार्ट डाक्टर को देखंतु कार्डियोलॉजिस्ट को देखंतु इको कोलाळ को देखिबे आपणकर हार्ट फेलियर हिची साइलेंट हार्ट अटैक हिची। जदि आपण माने हमर पुराना वीडियो देखिथिबे ताहले हार्ट अटैक रो कारण कोरोनरी आर्टरी ब्लॉकेज तो मु कहिची बट देखिबे से जगह रे मु कहिची कोरोनरी आर्टरी रो इन्फ्लेमेशन मध्य। इन्फ्लेमेशन माने इंजुरी हेई कि फुली जिबा। जेते कौन सी जगह रे इन्फ्लेमेशन इंजुरी हुए से जगह रे सेटा स्टिकी हे जाए तो आपनकर जो ब्लड रे जो सेल अछि विशेष करी प्लेटलेट से माने से जगह रे कि एग्रीगेट हे कि जमाट होंती। यदि आपनकर दुर्भाग्य कोलेस्ट्रॉल अछि से मध्य से जगह रे जमाट हबो तो एज सच आपनकर कोलेस्ट्रॉल अधिका रहिले कोरोनरी आर्टरी ब्लॉकेज हबो। न हेले जदि पॉल्यूटेड एयर आपण माने नउचंती इनहेल करूचंती कि से एनवायरनमेंट रहउचंती इन्फ्लेमेशन हे कि मध्य आपनकर कोरोनरी आर्टरी ब्लॉकेज हबो धई सई लागिवो। बहुत टाइम के हार्ट प्रॉब्लम न थाई मध्य धई सई लागे कना आपनकर डिमांड और सप्लाई मिसमैच हुए जतक ऑक्सीजन आपनको दरकार सेतक ऑक्सीजन आपनको देह को जाई पारेनी जेहेतु एयर रे कि आपनकर पॉल्यूशन थाई ऑक्सीजन अमाउंट कम थाई एवं जदि हार्ट फेलियर थाई से जगह रे मध्य आपनकर डिमांड सप्लाई मिसमैच हुए हार्ट रो पंपिंग हेई पारेनी आपनकर लंग्स कंजेस्टेड हे जाई थाई। एई होउची एई शीत दिने आपनकर
काश न कमिबार मेजर कारण एटा आहुरी एग्रावेटेड हो जाए जदि आपनकर डायबिटीज अच्छी दैट टू पुणी अनकंट्रोल डायबिटीज अच्छी आहुरी एग्रावेटेड हो जाए जदि आपनकर ब्लड प्रेशर अच्छी एंड अनकंट्रोल ब्लड प्रेशर अच्छी यार कहबार यथार्थता होची ए जिनसर मुक्ति पाइबा हेले आपन को प्रथमे डाक्तर को परामर्श नवा दरकार रेगुलारली ब्लड प्रेशर मापिबा दरकार रेगुलारली जदि ब्लड प्रेशर ठीक अच्छी वेल एंड गुड जदि अनकंट्रोल अच्छी ताहले मेडिसिन नहीं आपण ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करंतु ब्लड सुगर पई आपण रेगुलारली ब्लड सुगर चेकअप करंतु ट्रीटमेंट अपग्रेड करके आपनकर ब्लड सुगर कंट्रोल करंतु एवं डाक्तर को परामर्श अनुसार आपण माने ब्लड थिनर कि जदि एडेड कोलेस्ट्रॉल कमाया पे स्टार्टिंग डाक्टर प्रेस्क्राइब करे ताले आपण नियंतु सबुठु इंपोर्टेंट जिनस होजी स्मोकिंग को एवॉइड करंतु सहजे एयर रे पोल्यूशन अछि सेटा तो आपण लंग्स को जाई खराब करछि पुनी ता सते एडिशनल आपण स्मोक करूचंती ताले सेई जो धुआंटा मध्ये लंग्स को जाई आहुरी खराब करिवो लंग्स भी खराब होबो हार्ट भी खराब होबो एवं काश कमिबार जहा भी चांसेस थिबो सेतक भी कमी जीवो आउ कोन एडिशनल प्रिकॉशन आपण माने नेबे वैक्सीन बाहरलाणी इन्फ्लुएंजा वैक्सीन हो कि निमोकोकाल वैक्सीन हो टाइम टू टाइम आपण माने नियंतु डाक्टर को परामर्श नै विशेष करी निमोकोकाल जदि आपण एज 65 तळकू ताहाले दी थर नेबे 65 वर्ष तळे आपण थरे नेबे जदि आपण 65 वर्ष तळे एवं 5 वर्ष पर आउ थरे जदि आपण बयस 65 रु अधिका ताहाले लाइफ टाइम थरे नेबे इन्फ्लुएंजा वैक्सीन आपण माने वर्ष को थरे नियंतु सेटा आपण कंसर्न डाक्टर को सहित परामर्श नै कि नेबे एयर पोल्यूशन टू दूरे की रहत जो एरिया रे आपण माने रहउचंती जदि आपण को एनवायरनमेंट को आपण चेंज करि पारन बेटर आपण भी चेंज करंतु घरे एयर प्यूरिफायर यूज करंतु एयर प्यूरिफायर बेसी कॉस्टली न हो ताको आपण यूज करि परिबे मास्क यूज करंतु न हले कम से कम किछटे कपड़ा की रुमाल मोहरे बांधन जो जगह आपण जाउछन से जगह धूली उडुची कि धुआं अछि कि आउ कोनोसी स्मोक टाइप रो आपण को फील होछि फ्रेश फ्रूट्स नियंतु आपनकर जो भी रोग अच्छी डायबिटीज थाओ कि थायराइड थाओ कि ब्लड प्रेशर थाओ कि आपनकर किडनी प्रॉब्लम जो भी रोग अच्छी ता सहित जहाँ भी एडजस्ट करके डाक्टर अलाउ करछे से टाइप आपन फ्रेश फ्रूट्स नियंतु ग्रीन लीफी वेजिटेबल नियंतु योगा करंतु प्राणायाम करंतु वेट रिडक्शन करंतु एवं स्ट्रेस फ्री लाइफ मेंटेन करंतु फ्रेश फ्रूट्स ग्रीन लीफी वेजिटेबल ए सब खाया पई कहबार उद्देश्य कोन एंटीऑक्सीडेंट एथिरे अछंती एंटीऑक्सीडेंट काम कौन ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस इंड्यूस फ्री रेडिकल डैमेज ऑफ सेल को माने प्रिवेंट करिवे एवं नुआ सेल डेवलपमेंट रे माने हेल्प करिवे से कंडीशन कि आपण माने एंटीऑक्सीडेंट मेडिसिन मध्ये जेमति विटामिन सी इरिस डाइट आपण नै परिबे केसज विटामिन सी मेडिसिन नै परिबे विटामिन ई कैप्सूल जोडा एवियन 400 सेसो मध्ये आपण माने नै परिबे सबुठु इंपोर्टेंट जिंस मने रखंतु डाक्टर को परामर्श नियंतु काश होउची आपे आपे कमी जीवो से बाबिकी घरे बसी जिबे नहीं डाक्तर को परामर्श नेबे डाक्तर को परामर्श अनुसार चलिबे जदि डाक्तर कौन सी टेस्ट करे पे एडवाइस करूचंती मानिबे एवं निज जीवन प्रति सतर्कता अवलंबन करिए निज स्वास्थ्य प्रति सतर्कता अवलंबन करिए भाबुची आज भिडियोटी बहुत इनफॉर्मेटिव हेतियो एई भलिया इंटरेस्टिंग टॉपिक नेकी सब बेले आमे आमर यूट्यूब चैनल खुशी डायबिटीज के वीडियो अपलोड करछु जोटा प्रति शुक्रवार दिन 2टा बेले लाइव होची प्रीमियर शो सेति पय आपण माने हम चैनल खुशी डायबिटीज केयर को सब्सक्राइब करंतु बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन ऑन करन सो दैट वीडियो लाइव हेले प्रीमियर शो रे आपण को नोटिफिकेशन जिबा आपण माने देखिबे आ जानिबे आज वीडियो को लाइक करंतु सजेस्टिव कमेंट दियंतु एवं शेयर करंतु काहे कि ना ज्ञान बांटिले पड़े आज पे एतिकी पुणी आर्थर को थैंक यू।